ਇਹ ਜਦੋਂ ਇਹ ਜਦੋਂ ਇਹ ਹੋਇਆ ਪਿੰਡ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਆਇਆ ਨਿਰਮਲ ਸੰਪਰਦਾਇ ਦੇ ਮੁਖਪਦੇਸ਼ ਮਨੁੱਖੀ ਨਿਯਮ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਉਪਰੇ ਤੇ ਇਹ ਆਧਾਰੀ ਸ਼ੀਲਾ ਕਰੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਸੰਬੰਧਿਤ ਕਿ ਬਰਕੁ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕੀ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਸਿਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਧਾਰਿਤ ਨਿਰਮਲ ਸੰਪਰਦਾਇ ਜਨ ਕੋ ਪੰਛੀ ਆਪ ਹੈ बखशिश बख्शिशा सब तो पहला गुरु साहब ने अनासू भेजा गया नैनासन भाई राम सिंह भाई भीर सिंह ना करम सिंह उसके दिखा प्राप्त करके आए

ਮਨੁੱਖਤਾ ਨਾਲ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਨੈਤਿਕਤਾ ਦੇ ਪੱਖੋਂ ਸਲਾਹ ਕਰਦੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨੂੰਣਾ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮਨ ਪਾਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਬਾਣਾ ਹੈ ਬਾਣੀ ਵਾਏ ਬਾਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿਹੇ ਤਾਂ ਇਹ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਦੇਦੇ ਕਿ ਬਾਣੀ ਲਈ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪੇ ਖੰਦ ਸੇਵਾ ਬੰਦ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਸੇਵਾ

ਸੁਰੇਜ ਜੀ ਸੰਘੇ ਕਰਨਾ ਵੀ ਬੜਾ ਬੜਾ ਗੁਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਦਵੇਲੀ ਤੋਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਬਾਰਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੀ ਉਜੇਤੇ ਤੋਂ ਦੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਆਗਦਾ ਮੈਂ ਅਗਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਐ ਡਾਕਟਰ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਕੁਸ਼ਲ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਜੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਨਾਲ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕਰਨਗੇ ਕੁਸ਼ਲ ਤੋਂ ਜੀ ਦੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਨੇ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ दंडवत वंदन कृवा सर्व कला सुभरत दोलन तेरा सो प्रभु नानक देख, देख रहत मंच पर शोभत निर्मल वे भूषण श्रीमंत ज्ञानदेव सिंह जी महाराज एवं यूनिवर्सिटी के गुरु ग्रंथ साहब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और सिंह ओदा सिंह खड़े के राजेंद्र दास जी संजय सिंह जी वैसे तो मेरे को मालूम नहीं है बोलना है ये तो अचानक ही ऐसा हो गया यानी क्या ऊपर क्या करना गया गर्ण हुआ और बोलने में ये था कि पास की बातें पे तो बहुत सुने वर्तमान में कुछ बातें हुई इंग्लिश का एक राइट राइट शैडी शहरी ने बात कही यू कॉन्ट यूर पास्ट एंड यू कॉन्ट चेंज यूर फ्यूचर बट यू कैन चेंज यूर प्रेजेंट एट प्रेजेंट इज द फ्यूचर हमने पास्ट में बहुत सारी बातें की सत्रह सो आठ से लेकर उन्नीस सौ बीस तक हमने ये किया अठारह सौ इकसठ में हमने ये किया पास्ट की बात किया हमने लेकिन आगे क्या करना है इसके बारे में हमने तो विचार नहीं है आगे जो जो जा रहा है, इंटरनेट की ओर जा रहा है हमारे को अपनी वेबसाइट वेबसाइट और वेब करने के संत है हमारे जितने डेरे हैं हमारे, है, हमारे संत है उन संतों का गेरवास वेबसाइट में डालना है यह आज के प्रवेश में बहुत जरूरी है समय जा रहा है समाज को समाजिक तौर पे हमें जा रहा है एक राजनीतिक तौर पे जा रहा है एक आर्थिक तौर पर मेरी याद है पूरे भारत की जब बात करते हैं निर्मल संप्रदाय की जेल पंजाब को छोड़कर हरियाणा को छोड़कर राजस्थान में सिर्फ तीन डेरे बिहार में सिर्फ पटना साहब और एक हमारे प्रदीप उत्तर प्रदेश में मध्य प्रदेश का हमें पता नहीं है और भारत की इतनी स्टेटों बाकी हम कहा गए बात की बात करने वाले हम किसी स्टेटों में नहीं विश्व की हमारे निर्मल संप्रदाय में ऐसा संत हुआ संत हरमंत सिंह निर्मल जिसने पूरे विश्व में एक पहचान बनाई उनका स्थान जो है आज पूरे भारत में किसी एक भी संप्रदाय के पास किसी एक भी आश्रम के पास किसी एक भी मठाधीश के पास व्यक्तिगत जमीन नहीं है निर्मल संप्रदाय के संत हरबल सिंह निर्मल के पास हो मानव नहीं होगा निर्मल संप्रदाय के संत को एक लाख दस हजार रुपये का जमीन शरीर बुरा हुआ उस व्यक्ति ने जाके इतना काम किया उसी कल्पना थी यूनिवर्सिटी बनाऊंगा और यूनिवर्सिटी कल्पना कब किया उस व्यक्ति ने सिक्सटी में सिक्सटी में आज पूरी बिल्डिंग क्या है इतना बड़ा हॉल है कि दस हजार लोग चेयर और टेबल पे बैठ के एक साथ ही मोटर पे काम कर सकते हैं लेकिन पहचान नहीं मिली व्यक्ति कहीं निकला ही नहीं अठारह वर्ष में रहा गुफा से जैसे तो नानक देव जी के बारे आता है के में आता नदी में जाने के बाद तो सारा कुछ हो गया अठारह जैसे जैसे गुफा से बाहर आते थे मन में आता था कि मैं संप्रदाय की कुछ करूंगा मैं संप्रदाय की कुछ करूंगा आज उस एरिए में कोई नहीं जानता निर्मल संप्रदाय कौन है लेकिन हरमन सिंह निर्मल को बाप जी के नाम से पिताजी के नाम से लोग जानते हैं

मैं टीसी में, में राजस्थान में रहता हूं और मुझे मन में आता है कि हमारे जतक का तका मिलना तका का बहुत भारी मेरा लगता पुष्कर का लेकिन क्या करूं हमारी संप्रदाय में उसी समय हर आश्रम में हर डेरे में हर द्वारे में हर स्थान पे गुरु नानक देव जी का गुरु पर्व मनाया जा रहा होता है इसलिए मेरे को पहुंचता ही नहीं मेरे कोई जाके भी नहीं पहुंच पाता बात के लोग भी मानते मेरे को मैंने एक साल का संकल्प लिया निर्मल निर्मल आपको जाने अथवा नहीं जाने सिख आपको जाने नहीं जाने लेकिन डॉक्टर स्वामी आपको पूरे भारत में कहीं ना कहीं घंट देगा मैं पूरे भारत में घूमा मैंने प्रधानमंत्री से बात किया मैंने राष्ट्रपति से बात किया मैंने गृह सचिव से बात किया संत हरबंद सिंह के निर्मल के नाम से एक जैसे डाक जारी होता है भारतीय डाक विभाग ने उनके नाम पे एक लिफाफा जारी कर दिया हमारे संप्रदाय हमारे संप्रदाय के लिए बहुत बड़ी देन है कि हमारी के संत को एक नेशनल लेवल पर आइडेंट्री मिली और उनका नाम क्या दिया पर्यावरण पर्यावरण विद पर्यावरण मुझे नहीं, नहीं मालूम पड़ा कि मैं निर्मला का पड़ गया

कि लसन प्याज मैं खाता नहीं था चाय पीता नहीं था तो मेरी दोस्ती किसी जमती नहीं था निर्मला में आके धीरे धीरे क्या महाराजी चाय नहीं पिया आशीर्वाद होगा तो लेकिन बाहर का शुरू कर, कर दिया अदरवाइज मेरे को प्रेम कितना किया मेरे याद है जब मैं अखाड़े में आता था तो मेरे लिए सब्जी बिना लसन प्याज के बनती थी आज की डेट में मेरे को बावन सौ बच्चे